क्या आप जानते हैं कई जगह पर सड़क बनाने के बाद इस सड़कों को ब्लेड की मदद से इस तरीका किनारे से क्यों काटा जाता है? और तो और जब हमारे पास सड़कों को तोड़ने के लिए बड़ी-बड़ी जेसीबी मशीन मौजूद है तो फिर इन सड़कों को तोड़ने के लिए इस तरह की हैमर मशीन का इस्तेमाल क्यों किया जा रहा है? ये मशीन सड़क को चटनी की तरह कूट-कूट कर तोड़ती है। आखिर क्यों? सड़कें काले रंग की होती है, उन्हें डामर जैसी चीज से बनाया जाता है। ऐसी सड़कें मजबूत थोड़ी कम होती हैं जिस आसानी से जेसीबी मशीन से भी तोड़ा जा सकता है, लेकिन शहर में बनी हुई कंक्रीट की सड़क बहुत ही मजबूत होती है, इसलिए पहले हैमर मशीन से सड़क को टुकड़े में तोड़ा जाता है। गर्मियों में डामर से बनी हुई सड़क धीरे धीरे किनारे से फैल जाती है, जो देखने में बहुत ही खराब लगती है। इसलिए इन्हें मेंटेन करने के लिए और अच्छी लगने के लिए साइड से काट देते हैं। साथ ही इस तरह की कटिंग से सड़क का जीवन काल भी बढ़ जाता है।